हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग वीडियो। फिर से स्वागत है आप लोगों को मेरे चैनल जोसे ब्लॉग यूट्यूब चैनल दोस्तों। आज का ब्लॉग बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत धांसू लगेगा, क्योंकि आज हम लोग फाइनली जा रहे हैं कंपटीशन जाएंगे, जहाँ हमारे कराईकेला में कंपटीशन होगी। किसका किसका पता नहीं, बट सूचना मिला है कि कंपटीशन होगा। ब्लॉग अभी शूट कर रहे हैं, यही 12 बज चुका है। तो दोस्तों बहुत लेट हो रहा है, क्योंकि मौसम इस तरह सब तरफ बारिश कर रखा है यार, रात भर से ऐसे हो चुका है। तो ब्लॉग थोड़ा सा क्या बोलेंगे अच्छा से नहीं कर पा रहे हैं, थोड़ा ठंड भी लग रहा है, बहुत ज़बर स्वेटर वगैरह पहन लिए हैं। तो दोस्तों जाएंगे अभी कंपटीशन, जाएगा किस तरह से होगा सारा चीज़, किसका किसका बीच हो रहा है कंपटीशन, पता चल जाएगा। ब्लॉग में आप लोग कंटिन्यू बने रहिए। तो चलिए। much later. दोस्तों फाइनली हम लोग कराईकेला पहुंच चुके हैं, और यहाँ पर देख सकते हैं जय बोले का सेटअप फाइनली पहले ही पहुंच चुका था कराईकेला में। और ये रहे मुकेश, डीजे जय बोले के ओनर। तो देख सकते हैं सेटअप रेडी कर रहे हैं, और इधर कुछ भाई लोग इधर भी उनका हेल्प वगैरह कर रहे हैं, उसका ग्रुप वाला। तो आज का पूरा धमाका होने वाला है कराईकेला में, क्योंकि मुकेश जय बोले का ओनर कुछ अलग सेटअप लेकर आया है कराईकेला में। तो देखते हैं यही तो दोस्तों आप लोग जो सेटअप देख रहे हैं लाइटिंग वगैरह, ये पहले मतलब दुर्गा पूजा में इसी तरह का सेटअप वगैरह किया था जय बोले ने रोड शो CKP में। दुर्गा पूजा अगर ब्लॉग नहीं देखें, यहाँ पर आई बटन दे रहे हैं, उसको दे सकते हैं किस तरह सेटअप, तो उसको पता चल जाएगा। तो लाइटिंग वगैरह अभी सेटअप वगैरह चल रहा है, भाई लोग कर रहे हैं। और देखते हैं यहाँ पर किस तरह से भीड़ माहौल बनता है कि नहीं रात को। और कंपटीशन तो बहुत ज़बरदस्त लग रहा है, कि सेटअप देख के बोलो मत। देखते हैं जय बोले बढ़ता है कि नहीं कंडिया, हमको देखते हैं। आप लोग पूरा ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहिए, पता चल जाएगा कौन बेस्ट है, जय बोले या फिर कांडियाम, पता चल जाएगा। सबका मुंह से तो सुनते हैं कि जय बोले का सेटअप बेस्ट रहता है, पता चल जाएगा। ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहना है ना। तो चलिए सिस्टम अगर चेक करते हैं। भोले बाबा पार करेगा। तो फाइनल दोस्तों जय बोले का सेटअप हो गया कंपटीशन के रेडी। तो इतना हैवी बजा रहा ना, कान का धजिया फाड़ देने जैसे। तो शाम का कंपटीशन हम लोगों से मिलते हैं। तो बाय बाय।